वेट कफ यानी मलगम वाली खांसी है, आपने बहुत सारी सिरप इस्तेमाल कर ली है बट उनसे कोई रिलीफ नहीं मिला है, तो एक बार जरूर यूज कीजिए ब्रोजीडेक्स कफ सिरप का। इसके अंदर ट्रिब्यूटालाइन सल्फेट, ब्रोमोहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड और गुआफेंसिन कॉम्बिनेशन आता है। दोस्तों ये सिरप कॉस्टली जरूर होती है बट इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा होता है। ब्रोजीडेक्स कफ सिरप आपके नाक, श्वास नली और फेफड़ों में जमे मलगम को पतला करती है, जिससे वो खांसी के माध्यम से आसानी से बाहर आ जाता है। ये सिरप डबल स्ट्रेंथ के अंदर आती है। ये सिरप लेने के बाद में आपको कूलिंग इफेक्ट हो सकता है, यानी गले में ठंडा महसूस हो सकता है।